तो फ्रेंड्स आज हमारा कंप्यूटर का एक और नया वीडियो है यहाँ पर। तो पिछले नए वीडियो में बताया था कि वीजीए पोर्ट क्या होता है यहाँ पर। तो कंप्यूटर के अंदर मैं इस हार्डवेयर के अंदर बहुत कुछ नया वीडियो बना कर रखा हुआ था। तो बेसिक कंप्यूटर सिस्टम के अंदर कौन कौन से यहाँ पर सिस्टम्स होंगे, तो पावर पोर्ट में समझा दिया था, PS2 की USB पोर्ट समझा दिया था, पैरल पोर्ट, सीरियल पोर्ट समझा दिया था क्या होता है। अब जो मैं पढ़ाने जा रहा हूँ ये वीजीए पोर्ट में पढ़ा रहा हूँ यहाँ पर। ओके, तो वीजीए पोर्ट क्या होता है और किस तरह से होता है यहाँ पर। तो पिछली वीडियो में आपको बताया था कि वीजीए पोर्ट का पूरा नेम क्या है और इसका जो मैं स्टैंडर्ड है किस तरह से बना था, इस टेक्नोलॉजी किस कंपनी ने बनाया था, मैंने आपको पिछले में बताया था आपको। तो ये 1987 के अंदर IBM कंपनी ने बनाया था और ये PS2 सिग्नलिंग पर कंटिन्यू काम कर सकता है, इस तरह से बनाया गया था यहाँ पर। तो वीजीए जो इसको वीडियो ग्राफिक्स एरे कहते हैं, पहले के टाइम जो पुराने मॉनिटर जो थे कुछ इस तरह से वीजीए पोर्ट का डिस्प्ले होता था। ओके, क्योंकि उस टाइम ऑपरेटिंग सिस्टम ग्राफिकली नहीं थे, कमांड बेस पर चलता था। इसके अलावा वीजीए पोर्ट के अलावा और भी दूसरे कनेक्टर्स निकले हुए हैं, वो मैं पिछले में बता दिया था। तो चलिए हम वीडियो को कंटिन्यू करते हैं कि फिजिकल डिज़ाइन वीजीए पोर्ट का क्या होता है, इसको किस तरह से इसको क्यों बनाया गया है। तो चलिए हम वीडियो को कंटिन्यू करते हैं। तो फ्रेंड्स, वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं आपको बताना चाहता हूँ कि यूट्यूब पर मैंने कुछ और नए चेंजेस किए यहाँ पर मेरे चैनल के ऊपर। तो यहाँ पर आपको यहाँ आना है और यूट्यूब ओपन कर लेना है, या तो फिर आपके पास मोबाइल हो तो मोबाइल की एप्लीकेशन ओपन कर लेनी है और फिर यहाँ पर लिखना है कंप्यूटर नॉलेज एंड ट्रेनर। तो ये जो एक मेरा नाम चेंज कर दिया है मेरे चैनल का, क्योंकि ये आपको बहुत ही अच्छी तरह से समझ में आए। तो पहले यहाँ पर देख सकते हो कि जैसे मैं ये एंटर करता हूँ नेम, तो मेरे सामने एक ये जो देख सकते हो कि सामने ये मेरा लोगो है चैनल का। तो जो पुराने मेरे वीडियोस है उसके लिए भी मैंने यहाँ पर जो है नेम पुराना रखा हुआ है, लेकिन अभी ये मैं पुराना नेम हटाकर देख सकते हो कि पुराने जो मेरे वीडियो से, या तो फिर आप कन्फ्यूज ना हो इसलिए यही मैंने रखा है। लेकिन आपको सर्च करना है इसी तरह से कि, तो ये एंटर करने के बाद आपको यहाँ पर अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब कर लीजिए और सब्सक्राइब करने के बाद आपको बेल आइकन पर क्लिक करना है, जिससे जो भी मैं नई वीडियो अपलोड करूँगा आपको पता चल जाए कि किस टॉपिक पर है। और यहाँ पर प्लेलिस्ट पर जैसे क्लिक करोगे तो यहाँ पर आपको बहुत सारी प्लेलिस्ट के अंदर आपको मिलेगी। ओके, बहुत सारे अलग तरह की कोर्सेज मिलेंगे। प्लस यहाँ पर आप देख सकते हो कि बेसिक नॉलेज के लिए भी आपको मिलेगी। यहाँ पर आप देख सकते हो कि बेसिक कंप्यूटर्स के लिए। तो मेन जो चीज़ें हैं यहाँ पर देख सकते हो कि कुछ मैंने पहले आपको विंडोज 7 का बेसिक आपको प्लेलिस्ट ओपन करना होगा, लेकिन मैं यहाँ पर आपको बेसिक कंप्यूटर्स के ऊपर क्लिक करके बताता हूँ। तो ये जो है यहाँ पर थोड़ी सी जानकारी बताएगी किस तरह से ड्राइवर को इंस्टॉल करना है, विंडोज 7 के अंदर कौन कौन से फीचर्स है। जो नए कंप्यूटर को सीखना चाहते हैं या फिर उनको पता ही नहीं है कि क्या है यहाँ पर इन कंप्यूटर के अंदर, कंप्यूटर के सिस्टम के अंदर 7 विंडोज है, 8 विंडो 8.1 विंडो 10, इन सभी की मैंने प्लेस बना कर रखी हुई है। प्लस मैंने यहाँ पर ये देख सकते हो कि यहाँ पर क्या ऑपरेटिंग सिस्टम है, किस तरह से इंस्टॉलेशन करना है, ये प्लेलिस्ट आपको मिलेगी। ओके, तो इस प्लेलिस्ट के अंदर भी आपको अलग तरह की इंफॉर्मेशन ये इम्पोर्टेंट है आपके लिए। तो ये प्लेलिस्ट चेक कीजिए, सभी वीडियो पार्ट वाइज होती है, सभी वीडियो मेरी जो होती है वो इन्फॉर्मेशन वाइज होती है। पेटीएम, मिंत्रा, याहू, ट्विटर क्या होती है, ट्विटर के कौन कौन सिक्योरिटी फीचर कौन कौन से है, फेसबुक क्या है, फेसबुक के अंदर कौन कौन से फीचर्स वगैरह होते हैं यहाँ पर मैंने बताया यहाँ पर। तो यहाँ पर आपको देख सकते हो कि और भी बहुत सारे आपको बेसिक कंप्यूटर यूज़र पर क्लिक करना है, यहाँ पर बेसिक कंप्यूटर नॉलेज के ऊपर, क्योंकि ये बहुत ही इम्पोर्टेंट है। और जब तक आपको कोई कंप्यूटर की नॉलेज नहीं तो आप बेसिक पे ही स्टार्ट कीजिए। ओके, तो ये इम्पोर्टेंट है आपके लिए, तो ये बहुत ही इम्पोर्टेंट है। ओके, तो चलिए हम वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो वीडियो को स्टार्ट करने से पहले आपको
मैंने पिछले बार बता दिया था कि ये VGA पोर्ट है। ओके, तो चलो अब समझते हैं फिजिकल डिज़ाइन के बारे में। तो अगर अगर आप मॉनिटर के ऊपर देखो कुछ इस तरह से आपको दिखाई देगा, और मदरबोर्ड के ऊपर देखोगे कुछ इस तरह से दिखा देगा आपको फिजिकल डिज़ाइन। तो दोनों तरफ हमारा जो है वो हमारे कम्युनिकेशन करने के लिए हमारा हमारा VGA केबल होता है यहाँ पर। ओके, तो VGA केबल डिफरेंट टाइप का 15 रो का ही होता है यहाँ पर। तो द VGA कनेक्टर इज a 3 रो 15D sub-meter connector refer to various D15, HD15 और DB15। तो ये जो 3 रो है यहाँ पर, जैसे कि 3 रो मतलब 3 लाइन की तरह बनाया गया है यहाँ पर। और इसके अंदर अगर आप पिन्स गिनोगे तो 15 पिन है इसके अंदर। अब इसको नाम वेरियसली जैसे दिया गया है, D15 मतलब डिस्प्ले पोर्ट है यहाँ पर। हाई डेफिनेशन हाई डिस्प्ले पोर्ट के अंदर इसको 15 बोलते हैं यहाँ पर। तो जिस तरह से जिस तरह से मॉनिटर है, जैसे कि पुराना मॉनिटर इसको D15 बोला जाता था यहाँ पर। ओके, इसको बनाया गया था 1987 के अंदर। और मॉनिटर उस टाइम के अंदर कुछ आप ध्यान से देखोगे कि कोई भी आपका मॉनिटर हो, चाहे कोई भी लैपटॉप हो या डेस्कटॉप हो या कोई भी, वो भी VGA सिस्टम पर ही काम करता है लैपटॉप। लेकिन हम बात करते हैं हमारे पोर्ट के थ्रू हम जब चलाते हैं तब डिस्प्ले के अंदर हमारा जो कंप्यूटर जो चलता है हमारा मॉनिटर के अंदर, तो हमारी इस पिन को हम यूज़ करते हैं, इसको कहते हैं VGA पोर्ट। अब फिजिकल डिज़ाइन इसको इस तरह से बनाया गया है कि इसकी जो कम्युनिकेशन जो पिन जो इसकी टेक्नोलॉजी है वो केबल के थ्रू कनेक्ट होती है। जैसे कि मैंने आपको समझाया पैरेलल पोर्ट के अंदर, आपको पैरेलल पोर्ट बताऊंगा क्या होता है। तो उस पैरेलल पोर्ट को देखने के बाद उसकी कुछ खामी को प्रॉब्लम बहुत होती थी, इसको हटाने के लिए उसको प्रॉब्लम को चेंज करने के लिए ये VGA टेक्नोलॉजी की सिस्टम स्टार्ट की गई। D15 is the most accurate command nomenclature under the D sub specification। तो ये मोस्ट एक कॉमन अभी चलने वाला D sub स्पेसिफिकेशन है, इसको E साइज में दिया गया है यहाँ पर। तो ये इसको D sub स्पेसिफिकेशन दिया गया है यहाँ पर, और इसको E साइज के अंदर दिया गया है, और इसको डिवाइड इसको D सबट्रैक्शन किया है। तो इसका स्पेसिफिकेशन जो E साइज देखोगे तो E टाइप का लिखा हुआ दिखाई देगा। तो इसको बनाया कि गया कि E टाइप का, देख सकते हैं यहाँ पे इस तरह से E टाइप का होता है यहाँ पर। तो इसका बनने का कारण यही है क्योंकि कम से कम ये जगह रोके और ये 50 पेन को लेकर चले, वो भी 3 रो के अंदर। उस तरह से हार्डवेयर इंजीनियर ने बनाया है यहाँ पर। इसका बनाने का रीज़न बहुत ही काफ़ी यूनिक और परफेक्ट था, क्योंकि ये ज़्यादातर पैरेलल पोर्ट जो था मैं अभी बताऊंगा उससे कई गुना पावरफुल, उससे कई गुना कम जगह रुकता था। तो लैपटॉप के अंदर भी आपको ऐसा ही मिलेगा। जैसे कि ये लैपटॉप का है, ये पुराना लैपटॉप है अभी तो, लेकिन जैसे मैं आगे बता जाऊँगा कि ये अभी ब्लैक के अंदर भी आता है, ब्लैक और सिस्टम के अंदर। तो ध्यान से देखोगे कि यहाँ पर लैपटॉप के अंदर भी ई शार्प इस तरह का ही होगा। तो इसके अंदर ई साइज है और 15 पिन है, तो समझ लो कि VGA पोर्ट है। तो लैपटॉप जैसा क्यों दिया गया है, लैपटॉप को इसलिए दिया गया है क्योंकि आप एक्स्ट्रा मॉनिटर ज्वाइन कर सकते हैं यहाँ पर। अगर आपको लैपटॉप के डिस्प्ले के अलावा और एक डिस्प्ले चाहिए तो आप यहाँ से कनेक्ट कर सकते हो, एक वायर लेकर आप डिस्प्ले कनेक्ट कर सकते हो यहाँ पर। ओके, तो ये होता है एक ये VGA डिस्प्ले। इसके अलावा बहुत सारे अलग अलग डिवाइसेस भी निकले हुए कि एक ही कंप्यूटर से 3-4 आप मॉनिटर कनेक्ट कर सकते हो, आपके ऊपर डिपेंड किस तरह से चलाते हैं। तो यहाँ पर देखते कि ये जो है हमारा मेन एक खास केबल होता है, इसको VGA कनेक्टर या VGA केबल कहते हैं। तो एक कनेक्टर के साथ कनेक्ट करते हो यहाँ पर। अब वो पोर्ट जो होता है वो सिग्नल भेजता है यहाँ पर। ओके, तो ये कौन कौन से सिग्नल है वो भी मैं बताऊंगा जब इलेक्ट्रिकल डिज़ाइन आएगी था। तो पुराना वाला कुछ इस तरह का केबल था, देख सकते हो यहाँ पर। तो VGA पोर्ट को अगर आप डेस्कटॉप यूज़ करें तो आपको चाहिए होगा ये जैसे सकते हैं VGA
केबल थ्रू है। यहाँ पर देख सकते हैं ये पुराना वाला है, लेकिन ये कुछ आज के टाइम के नया जो केबल होता है इस तरह से भी ये केबल आपको देखने को मिलेगा। तो ये मिनिमम 15 पिन लेकर चलता है। 15 कम्युनिकेशन पिन्स के थ्रू ये काम करता है। यहाँ पर इसकी उस 15 पिन्स के अंदर कौन कौन से सिग्नल हमारे मॉनिटर को मिलता है, तब जाकर हमारा कंप्यूटर का जो मॉनिटर होता है उसका परफॉर्मेंस देखते हैं यहाँ पर। तो फिजिकल डिज़ाइन को और मैं आपको समझाने के लिए कोशिश कर रहा हूँ यहाँ पर। तो जब हमारा पैरेलल पोर्ट जो था वो सिर्फ एनालॉग सिस्टम पर काम करता था और ज़्यादातर वो पावरफुल डिस्टेंस पर उतना काम नहीं करता था। वो मिनिमम 2 ही हमारे पैरेलल पोर्ट जो होते थे, जो एनालॉग सिस्टम अगर आप देखोगे तो बहुत ही पुराना टेक्नोलॉजी। उसके अंदर पैरेलल पोर्ट के अंदर अगर देखोगे 1965 से लेकर बहुत सारे अलग तरह के जो मॉनिटर्स वगैरह जो होते थे उसके अंदर डिस्प्ले होते थे। लेकिन ये 1987 के अंदर आने के बाद ये जो देखोगे कहीं पर भी आप इस तरह से देखोगे तो ये इस ऐसे बनाया गया। अभी आप देखोगे कि यहाँ पर एक ऊपर डेस्कटॉप का ये है और ये लैपटॉप का। लैपटॉप में अब कुछ इस तरह से आता है क्योंकि इसको यहाँ पर ब्लैक कर दिया गया है क्योंकि डिज़ाइनिंग और इसकी जगह और साइज के हिसाब से। तो यहाँ पर आप देखोगे कि आप लैपटॉप के अंदर भी आपको कुछ 15 पिन और 3 रो देखने को मिले। तो समझ लो कि वो वीजे पोर्ट, द वीजे कनेक्टर इज 3 रो। ओके, तो इसके पास 3 रो है यहाँ पर। ओके, 1 2 और 3 यहाँ पर इस तरह से 1 2 3 यहाँ पर रो होती है। 15 बीस सब कनेक्टर, तो इसको कनेक्टर होता है। इसको रिफर टू वेरियसली टीवी15, HP15 और DB15 और D15 is the most actual common numerical under D specification। इसको E ही में बनाया गया है, इसको E में बनाया गया है। इसको स्ट्रक्चर यहाँ पर E साइज में एंटर किया गया है। यहाँ पर ध्यान से देखो कि यहाँ पर E बनता है और कहीं पर भी इस तरह का आपको मॉनिटर का निशान, तो समझ लो कि ये भी एक मॉनिटर का निशान। यहाँ पर मॉनिटर का जैसे कि USB का निशान होता है, USB का एक मार्क होता है, उसी तरह से यहाँ पर डिस्प्ले का भी कुछ इस तरह से मार्क होता है। यहाँ पर देख सकते हो, सीधी सिंपल एक लैंग्वेज में बोलते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हो कि डिस्प्ले ये सिस्टम से यहाँ पर आपके सामने डिफरेंट टाइप के, तो आप देख सकते हो कि यहाँ पर इस तरह का आपको ये लोगो देखने को मिलेगा और डिस्प्ले प्लॉट मिलेगा। सो ये सब कनेक्टर होता है यहाँ पे, इस सब कनेक्टर्स होता है। तो ये ज़्यादातर हमारे मॉनिटर कनेक्ट करने के लिए ही होता है। उसके साथ 15 पिन्स आते हैं, 3 रोज के अंदर। अब यहाँ पर देख सकते हो कि ये पोर्ट है और पोर्ट को करने के कनेक्टर है, ये वायर है। अब यहाँ पर देख सकते हो कि कुछ लेफ्ट साइड यहाँ पर नॉच दिए गए, यहाँ पर हमारा केबल निकल ना जाए इसलिए स्क्रू फिट होते हैं। अब ये जो होता है इसका कम्प्लीटली इसकी फिट हो, इसलिए यहाँ पर इसको एक स्क्रू दिया गया है, 2 तरफ स्क्रू दिए गए होते हैं, इसको फिट करना होता है। कंप्लीट इसके साइज के हिसाब से उसको फिट करना होता है, देख सकते हैं। तो वो पहले आपको देखना कि थोड़ा सा नीचे की ओर मुड़ा हुआ है, इसको इस तरह से डिजाइन किया गया है यहाँ पर। तो कहीं पर भी आप किसी भी जगह पर जाओ, कोई भी आप वीजीए पोर्ट देख लो, उसका साइज भी सेम होगा, पिन भी सेम होगी, लेकिन यहाँ पर आप देख सकते हो कि कलर हो सकता है, चेंज हो सकता है। तो अगर हम बात करें कि पैरेलल पोर्ट की, तो ये पैरेलल पोर्ट है और ये वीजीए पोर्ट है, देख सकते हैं यहाँ पर। तो ये वीजीए पोर्ट काफ़ी पैरेलल पोर्ट से बहुत ही कम और छोटा है और काफ़ी पावरफुल है, यहाँ पर देख सकते हो। तो ये पूरा डिस्प्ले को देखने के लिए जो कंप्यूटर के अंदर काम करते हैं उसको मॉनिटर करने के लिए जो सिग्नल भेजता है वो मदरबोर्ड भेजता है। तो ये जो होता है वो मदरबोर्ड के साथ चिपका हुआ होता है। यहाँ पर ये जो पोर्ट होता है मदरबोर्ड के साथ चिपका हुआ होता है, मतलब मदरबोर्ड से ही हमें ये जो वीजीए टेक्नोलॉजी का पोर्ट हमें बनाया गया है यहाँ पर इंजीनियर ने। तो ये वीजीए पोर्ट ना हो तो हम कोई भी काम नहीं कर सकते, हमें पता भी नहीं चलेगा कि कंप्यूटर चालू हुआ है या बंद हुआ है। तो इसके बिना हम कोई भी काम या मॉनिटरिंग काम कर सकते नहीं है, क्योंकि ये प्रॉब्लम क्यों होती है, क्योंकि हमारा मॉनिटर जो होता है एक तरह का एक इंस्ट्रक्टर की तरह ही काम करता है कि जब भी हम कोई भी काम करते हैं उसको मॉनिटरिंग करके ही हम काम करते हैं। तो इसके लिए ही हम ये पेन को यूज़ करते हैं। अब ये फिजिकल डिज़ाइन में ज़्यादातर मोस्ट ऑफ प्रोफेशनल ब्लू ही कलर में देखने को मिलेगा यहाँ पर, लेकिन आज के टाइम के अंदर अगर आप ध्यान से देखोगे तो ब्लैक कलर में भी आता है यहाँ पर।
तो ये जो इसकी डिजाइनिंग राइट साइड और लेफ्ट साइड स्क्रू लगाने के लिए इसकी जो पिन होता है, कनेक्टर होता है, यहाँ पर लगाया होता है, यहाँ पर जैसे स्क्रू होते हैं यहाँ पर, कि वो पिन निकल ना जाए, पिन से भी निकल ना जाए, रिमूव ना हो जाए, डिस्कनेक्ट ना हो जाए। तो इसके अलावा भी यहाँ पर जैसे कि लैपटॉप के अंदर भी ये सब ब्लैक होता है, और यहाँ पर लेफ्ट और राइट साइड भी आपको देख सकते हो कि ये स्क्रू दिया है। लेकिन कुछ लैपटॉप्स के अंदर इस तरह से स्क्रू को फिट करने के लिए नहीं दिया होता। जैसे जब आप कनेक्ट कर लोगे तो ऑटोमेटिकली डिस्प्ले स्टार्ट हो जाएगा यहाँ पर। तो ये फिजिकली यहाँ पर देख सकते हो कि यहाँ पर स्क्रू लगी है राइट साइड में, और यहाँ पर स्क्रू फिट करने का, लेकिन यहाँ पर इस लैपटॉप के अंदर नहीं दिया गया है, क्योंकि अब यहाँ पर कुछ ऐसे ज़्यादातर जगह काम करने के लिए इसको निकाल दिया गया है। यहाँ पर अब से आप कनेक्ट करो अपने लैपटॉप से और दूसरी पिन कनेक्ट करो अपने मॉनिटर से, तो जिस तरह से जैसे कि ये भाग मॉनिटर में जाएगा और उसकी दूसरी पिन जो जाएगी वो सीधी हमारे मॉनिटर के दूसरी साइड कनेक्ट होगा यहाँ पर। ओके, तो हमारा जो ये मॉनिटर है कुछ इस तरह से होता है। यहाँ पर हमारा डिस्प्ले मॉनिटर या फिर एलसीडी या एलईडी बोलो, तो इसके पीछे इस तरह से आपको फिट करना होता है। ओके, एंटर करके आपको दबा देना होता है पिन, और उसके पीछे जो स्क्रू होता है उसको गोल घुमाकर उसको कंप्लीटली फिट कर देना होता है यहाँ पर। ओके, तो अगर ये फिट ना तो हो तो अगर आप कंप्लीटली देख आपका इस कॉन्टैक्ट हो सकता है यहाँ पर। तो other connector have been used to carry VGA compatible signal such as mini VGA और BNC कनेक्टर। जैसे कि मैं पहले भी कहा था कि उसके अलावा भी तब BNC कनेक्टर, BNC टेक्नोलॉजी यूज होती थी और मिनी VGA यूज होता था, लेकिन VGA कनेक्टर टाइपिकली रिफर्स टू दिस डिज़ाइन। तो यहाँ पर VGA को इसी तरह से डिज़ाइन किया गया है, इसको ही रिफर किया गया है यहाँ पर। काफ़ी परफेक्टली ये जो काम हो इसके अंदर ये सिस्टम ये एंटर किया गया यहाँ पर। तो यहाँ पर ध्यान से देखोगे कि यहाँ पर हमारे कुछ और भी पिन्स होती है VGA को कनेक्ट करने के लिए, VGA के सिस्टम को कनेक्ट करने के लिए। तो आप चाहते हो कि 1 से 2 मॉनिटर कनेक्ट करना है, आप इस तरह से ही केबल्स आते हैं, इसको VGA केबल बोलते हैं यहाँ पर। और इसके अंदर भी आपको ये देख सकते हो कि कुछ कनेक्टर होते हैं, 1 से 2 कनेक्टर का काम होता है यहाँ पर। मार्केट में आपको 100-200 या ज़्यादातर आपको 300 रुपये में मिल जाएगा। तो ये जो कनेक्टर्स होते हैं, क्योंकि ये काफ़ी एडवांस लेवल का VGA एक सिस्टम होता है। इसके अलावा अगर आप देख सके ओरिजिनल सिस्टम के तो ये सिर्फ ऐसा ही मिलेगा आपको। ओके, तो ओरिजिनल आपके पास इस तरह से आपके पास होना चाहिए, दोनों साइड इस तरह का पोर्ट होना चाहिए। एक तरफ इस ये जो है भाग आपके लैपटॉप या डेस्कटॉप की पिन के अंदर जाएगा। ओके, यहाँ पर इस तरह से कनेक्ट करना है, और दूसरा भाग जो है यहाँ पे इसका भाग जो होता है वो आपको कनेक्ट करना होगा। यहाँ पर ये वाला भाग देख सकते हो कि आपके मॉनिटर के अंदर LCD या LED हो, इसके अंदर आप एंटर कर सकते हो। तो डिवाइस कंटिन्यू टू मैन्युफैक्चर विथ VGA कनेक्टर। जैसे ही VGA टेक्नोलॉजी कर स्टार्ट हो गई, तब इसको मैन्युफैक्चर जो भी कंपनीज होती है इसको कंटिन्यू करके रखा, और उसके साथ तो newer digital interface such as DVI, HDMI डिस्प्ले पोर्ट जो है वो काफ़ी इससे भी परफेक्ट हाई लेवल का जो है डिस्प्ले बताता है यहाँ पर। लेकिन अभी भी VGA जो है काफ़ी पावरफुल चल रहा है, अभी भी इसकी इम्पोर्टेंस है यहाँ पर। तो ये क्यों ऐसा होता है, क्योंकि एनालॉग और डिजिटल दोनों को इलेक्ट्रिकल चलता है, उनको सपोर्ट करता है। और इसको अगर आप चाहते हो कि और HD में देखना चाहते हो तो आपको HDMI या DVI या डिस्प्ले पोर्ट तीनों में से कोई एक टेक्नोलॉजी वाला मदरबोर्ड लेना होगा। उसको भी मैं समझाऊंगा कि ये पोर्ट कौन सा है। तो आर से भी डिस्प्ले VGA है, एंड आप देख सकते हो कि बहुत सारे अलग तरह की VGA पोर्ट के आपके सामने DVI और HDMI पोर्ट भी आपके सामने होगा। मैं आपको समझाऊंगा कि HDMI और डिस्प्ले पोर्ट इन तीनों का इतनी खास बात है जो VGA से भी ज़्यादा हाई लेवल का ग्राफिक सिस्टम होता है यहाँ पर। तो ध्यान से देखोगे कि VGA जो पोर्ट होता है इसका रिफ्रेश रेट, उसका कम्युनिकेशन ये तभी होगा कि इसका कितना मॉनिटर का होता है। तो डिस्प्ले VGA एंड मेनी मॉडर्न कंप्यूटर एंड अदर डिवाइसेस नॉट इंक्लूडेड। तो कुछ मॉडर्न कंप्यूटर और आज के टाइम के जो बड़े हाई लेवल के जो मदरबोर्ड है उसको अब VGA पोर्ट एंटर नहीं किया जाता है। ठीक है,
इस तरह का जो VGA पोर्ट होता है इसको अब निकाल दिया गया है। अब इसके अंदर सिर्फ HDMI या डिस्प्ले पोर्ट ही मिलता है। तो अगर आप अपना डेस्कटॉप चलाना चाहते हो तो आपको इस तरह से पिन मिलेगी, आपको इस तरह से कनेक्टर मिलेगा। तो इस तरह से आपका जो ये पूरा VGA केबल है, केबल के बारे में भी समझाऊंगा, केबल कौन से और इसके कितने टाइप का वायर्स होते हैं। तो DVI, HDMI और डिस्प्ले पोर्ट जो होते हैं उसका केबल, उसका वायर, उसका पोर्ट अलग होता है। वो मैं समझाऊंगा किस तरह से दिखा है। अभी फिलहाल तो समझो कि VGA पोर्ट है, तो जो भी आप डिस्प्ले देख रहे हो, जो भी आपकी डिस्प्ले अभी मेरा जो भी मॉनिटर देख रहे हो, ये सभी VGA के थ्रू ही मैं मॉनिटरिंग कर रहा हूँ। ओके, तो ये VGA कनेक्टर काफ़ी हाई लेवल और अभी भी यूज़ होता ही है। तो अगर आप घर में, अगर आपका डेस्कटॉप है तो एक तरफ आपका ये पिन इस तरह से VGA पिन लगा हुआ होगा मॉनिटर के अंदर, और दूसरा पिन आपका जो है मॉनिटर में इस तरह से, और दूसरा तरफ आपका डेस्कटॉप में लगा हुआ होगा, और दोनों की तरफ इस तरह से पिन से जो है स्क्रू से फिट किया होगा। तो ये जो इम्पोर्टेंस होता है यहाँ पर, क्योंकि ये यहाँ पर हमारा जो सिस्टम जो है वो काफ़ी हाई लेवल को, ये VGA पोर्ट जो हमारा डिस्प्ले हमारा काफ़ी बहुत ही एडवांस लेवल टाइप का हमारा डिस्प्ले बताता है यहाँ पर। लेकिन कुछ इसकी रिक्वायरमेंट है, कुछ इसकी लिमिटेशंस है, वो कौन से है मैं बताऊँगा अभी। तो इसकी लिमिटेशन ये है कि इसका जो वायर जो होती है, इसकी कुछ सिग्नल्स जो होती है, कुछ मान लो कि ये 3 मीटर का वायर आपने लिया है या 2 मीटर का वायर लिया हुआ है, तो ये जो डायमीटर जो होता है उसका जो मतलब इसकी सिग्नल की स्पीड होती है, वो जैसे जैसे आगे वायर आपका बड़ा होगा तो कम हो जाएगा सिग्नल। तो इसके हम बाद में बात करेंगे। अभी तो ये आपने कि अभी VGA पोर्ट कुछ हमारे लैपटॉप के अंदर कुछ इस तरह से दिखाई देगा। तो VGA के अंदर 2 तरह की पिन होती है, एक मेल और फीमेल होता है। यहाँ पर देख सकते हो ये मेल और फीमेल, ये मेल है और फीमेल है, ये है देख सकते हो यहाँ पर। तो ये जो हमारा डिस्प्ले पोर्ट आप देख सकते हो कि ये जो हमारे सामने ये मेल और फीमेल दोनों कनेक्टर होते हैं। आपकी रिक्वायरमेंट के अनुसार आपको मेल टू मेल ही लेना होगा। ओके, इस तरह से। तो DVI HDMI डिस्प्ले पोर्ट के अंदर आपको ये ध्यान में रखना होगा कि अगर DVI HDMI चलाना चाहते हो तो VGA केबल को आपको निकालना होगा। अगर आप वो भी चलाना चाहते हो उससे भी आप चला सकते हो, नो डाउट। लेकिन मैं जो अच्छा आपको एक्सपीरियंस चाहिए तो मैं कहूँगा कि HDMI आप यूज़ करो, ओके, या डिस्प्ले यूज़ करो। लेकिन आप चला चाहते हो कि आपके घर के अंदर कंप्यूटर है या ऑफिस में है, लेकिन ऑफिस के अंदर छोटा मोटा काम करते हो या फिर एक एम्प्लॉय है काम करते हो, तो इसको VGA पोर्ट ही और VGA पोर्ट के थ्रू ही इसको आप कनेक्ट करते हैं यहाँ पर। लेकिन कोई ऐसा ग्राफिक्स डिज़ाइनिंग या 3D या हाई लेवल डेफिनेशन ग्राफिक्स का काम कर रहे हो यहाँ पर, तो मैं रिकमेंड करूँगा कि HDMI पोर्ट का ही यूज़ करो। यहाँ पर ये बहुत ही इंपॉर्टेंट और फायदा कारक होता है। एक तरह का ये समझो कि ये VGA कनेक्टर ही पहला जो था, इससे के अंदर पहला ग्राफिक्स सिस्टम स्टार्ट हुआ। तो बेसिकली यहाँ पर ये डिवाइस को अभी भी कुछ जगह पर कंटिन्यू हो रहा है यहाँ पर। लेकिन मॉडर्न कंप्यूटर जैसे कि 7 जनरेशन 8 जनरेशन का जो मदरबोर्ड होता है उसके अंदर ये VGA पोर्ट बंद कर दिया गया है। अभी अब इसको इंक्लूड नहीं किया जा रहा है। तो 7 जनरेशन और 8 जनरेशन के बाद के जो मदरबोर्ड आते हैं वो काफ़ी HDMI और DVI पोर्ट को ही यूज़ करते हैं। इसका रीज़न ये है क्योंकि ये जो पोर्ट्स जो होते हैं काफ़ी हाई लेवल और ग्राफिक्स की जो 3D डिज़ाइनिंग होती है या तो फिर हाई लेवल के जो ग्राफिक्स होते हैं उसको ही ज़्यादा सपोर्ट करता है। लेकिन ये जो हमारा VGA पोर्ट है, ये VGA पोर्ट आपको रिजल्ट नहीं दे पाएगा। वो नॉर्मली आपको 70 या 60% जितना भी होगा वो अपने का हिसाब से वो काम आपको निकालेगा, जैसा नहीं सपोर्ट निकालेगा, सपोर्ट करेगा। लेकिन यहाँ पर अगर आप चाहते हो कि बहुत ही बारीकी का आपका 3D और हाई लेवल का कोई आप काम कर रहे हो या हाई डेफिनेशन सिस्टम का यूज़ कर रहे हो या कोई गेम खेल रहे हो या फिर आपको बहुत ही अच्छी कोई हेवी ग्राफिक्स सिस्टम का आपको यूज़ कर रहे हो, तो मैं रेकमेंड करूँगा कि मैं आपको सजेस्ट करूँगा कि HDMI ही यूज़ करो, HDMI पोर्ट ही यूज़ करो। तो HDMI पोर्ट क्या है, किस तरह का होता है, आपको समझाऊंगा कुछ वीडियोस के बाद। अभी हम VGA के बारे में पढ़ रहे हैं। तो VGA टेक्नोलॉजी IBM कंपनी ने इसलिए निकाली थी क्योंकि
उस टाइम के अंदर जो वीजीए का ये जो ये सिस्टम जो था वो पैरेलल पोर्ट के थ्रू ही बनाया गया है। यहाँ पर पैरेलल जो पोर्ट जो था वो काफ़ी कम जो आउटपुट देता था मॉनिटर के अंदर, और उस टाइम के अंदर इतना हाई लेवल का जो कोई सिस्टम नहीं था। तो वीजीए पोर्ट को बनाने का कारण ही यही था कि डेस्कटॉप को अलग किया जाए और मॉनिटर को अलग किया जाए, साथ ही इसका कम्युनिकेशन भी अच्छा रहे, कोई भी यूजर यूज करे तो इजीली उसको मॉनिटर के ऊपर दिखाई दे, उसका रिजल्ट भी फास्ट मिले। तो यही वो जो हमारा कमांड बेस्ड सिस्टम जो थी ऑपरेटिंग सिस्टम, उसी के हिसाब से ये सिग्नल को भेजता था, इसलिए वीजीए पोर्ट क्रिएट किया गया है। तो वीजीए पोर्ट को यूज करने के लिए आपको केबल्स भी समझना होगा। ओके, तो ये वीजीए पोर्ट का ये आपके सामने ये फिजिकल डिजाइन है। तो यहाँ पर मैं नेक्स्ट वीडियो में समझाऊंगा कि इलेक्ट्रिकल डिजाइन क्या है यहाँ पर, और इलेक्ट्रिकल डिजाइन किस तरह की होती है। तो अगर आपने फिजिकल डिजाइन समझ लिए तो इलेक्ट्रिकल डिजाइन क्या होती है, किस तरह की होती है, उसका सिस्टम किस तरह से चलता है इलेक्ट्रिकल डिजाइन के अंदर, तो वो भी मैं समझाऊंगा। तो अभी आप समझिए कि यहाँ पर जो भी हमारा फिजिकल डिजाइन है उसके अंदर जो 15 पिन जो होती है वही हमारा वीजीए पोर्ट होता है, और ज़्यादातर आपको ये ब्लू ही मिलेगा। अगर आप हो सकता है कि लैपटॉप के अंदर आपके अंदर ब्लैक हो सकता है कलर, तो आपको पता चल गया। तो थैंक्स फॉर वॉचिंग माय वीडियो। नेक्स्ट टाइम आई विल कंटिन्यू इलेक्ट्रिकल डिज़ाइन, उसके अंदर हम सिग्नल्स के बारे में पढ़ेंगे। ओके, सो थैंक यू। हम नेक्स्ट वीडियो के अंदर कंटिन्यू करेंगे। जैसे कि यहाँ पर और भी एक जैसे कि विंडो 10 के लिए भी अलग मैंने प्लेलिस्ट बना रखी हुई है। तो विंडो 10 के अंदर भी आप अलग अलग तरह की इन्फॉर्मेशन, जैसे तो कि विंडोज 10 के अंदर भी, तो विंडो 10 की भी आपको जानकारी मिलेगी यहाँ पर। डिफरेंट टाइप की अलग तरह की विंडो 10 की यहाँ पर सीरीज है। ओके, तो हर विंडो 10 के अंदर कौन कौन सी सेटिंग्स होती है, किस तरह की सेटिंग्स होती है, विंडो 10 के अंदर कौन कौन सी फीचर्स होती है, ये भी रखा हुआ है यहाँ पर। ओके, तो यहाँ पर आपकी विंडो 10 के अलावा कंट्रोल पैनल भी है। कंट्रोल पैनल के अंदर भी आपको जानकारी कंट्रोल पैनल क्या होता है। ओके, और आप इसी तरह की कंप्यूटर हार्डवेयर का कोर्स आपको ये इम्पोर्टेंट है, ये अभी सीखिए। और कंप्यूटर नेटवर्क का भी कोर्स कंटिन्यू कर रहा हूँ यहाँ पर। ओके, तो जहाँ पर आपकी जिस फील्ड के अंदर आपको इन्फॉर्मेशन चाहिए, साथ ही मैंने जीमेल किस तरह से बनाना, जीमेल क्या है, जीमेल पोर्ट फॉरवर्डिंग, जीमेल सिस्टम, जीमेल आईडी, जीमेल के अंदर क्लोनिंग किस तरह से करी जाती है, यहाँ पर जीमेल के अंदर किस तरह से हम लेबल क्रिएट करते हैं, यहाँ पर ये भी सिखाया है मैंने यहाँ पर। ओके, तो आगे जाके आप देख सकते हो कि और भी बहुत सारे यहाँ पर वीडियो है विंडोज 10 के यहाँ पर। ओके, तो मैंने पेटीएम, मिंत्रा, याहू, ट्विटर क्या होती है, ट्विटर के कौन कौन सिक्योरिटी फीचर कौन कौन से, फेसबुक क्या है, फेसबुक के अंदर कौन कौन से फीचर्स वगैरह होते हैं यहाँ पर मैंने बताया यहाँ पर। तो यहाँ पर आपको देख सकते हैं कि और भी बहुत सारे आपको बेसिक कंप्यूटर यूजर पर क्लिक करना है यहाँ पर, बेसिक कंप्यूटर नॉलेज के ऊपर, क्योंकि ये बहुत ही इम्पोर्टेंट है। और जब तक आपको कोई कंप्यूटर की नॉलेज नहीं तो आप बेसिक पे ही स्टार्ट कीजिए। ओके, तो ये इम्पोर्टेंट है आपके लिए। और कुछ में फ्रॉड कॉल वगैरह होते हैं, कुछ वेबसाइट, कुछ कमांड के अंदर क्या करना है, कम फायरवॉल किस तरह से यूज़ करना है, ये भी मैं बताया यहाँ पर। तो मैं आगे नेक्स्ट लेवल पर बताऊंगा। ओके, एंड्रॉइड का भी मैंने समझाया, एंड्रॉइड मोबाइल फ़ोन के अंदर क्या होती है किस तरह से। तो वीडियो पर जैसे क्लिक कर तो बहुत सारे आपको वीडियोस मिलेंगी, लेकिन मैं कहूँगा कि आप प्लेलिस्ट में जाकर ही हर तरह के यहाँ पर वीडियोस को कंटिन्यू करें। ओके, तो सभी वीडियोस जो होती है पार्ट वाइज होती है। ओके, तो हर पार्ट के अंदर आपको अलग तरह की नॉलेज मिलेगी। ओके, और कोई भी क्वेश्चन हो तो आप मुझे कर सकते हो। अभी ये जो मेरा नेम है वो पुराना नेम है क्योंकि मैंने रखा हुआ है, लेकिन जो रियल नेम है आपको इस तरह से सर्च करना है यूट्यूब की प्लेलिस्ट के अंदर, आपके मोबाइल के अंदर, और आपके कंप्यूटर के अंदर भी आप यूट्यूब चलाते हो तो इस तरह से आपको कंप्यूटर नॉलेज ट्रेनर यही नाम एंटर करना है। लेकिन मैं पुराना नाम इसलिए रखा हुआ है क्योंकि आपको पता चले कि ये दोनों चैनल एक ही है मेरी। ओके, तो थैंक्स फॉर वॉचिंग माय वीडियो। हैव अ नाइस डे। नेक्स्ट टाइम आई विल कंटिन्यू न्यू टॉपिक, मैं नए कंप्यूटर में कंटिन्यू करूंगा। ओके, तो थैंक यू।